हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है अंशी के लाइफ स्टाइल में। तो आशा करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ और सब अपने घरों में होंगे, सेफ होंगे। और अभी फ़िलहाल में मैं भी हूँ। मेरे पास बहुत कमेंट आए हैं कि दी पायल साउंड सुनाइए, दी अपने कमरबंद साउंड सुनाइए। तो कमरबंद मेरे पास थी और पायल भी है, लेकिन वो साउंड वाली नहीं है मेरे पास। अगर रिक्वेस्ट आएगी ज़्यादा ही और फिर मैं देखती हूँ, मैं न्यू लेकर आती हूँ। तो आप और इग्नोर करना, बाहरों की आवाज़ आ रही है इतनी सारी। तो मेरी कमरबंद जो है मैं बता दे रही हूँ। मेरी कमरबंद मेरी सास ने मुझे दी थी शादी पे और वो बहुत पुरानी है। मतलब जो पुराने ज़माने में बना के रख देते थे सास पहले, तो वही बना के रख रखी थी मेरी सास ने मेरे लिए, सबों के लिए बना रखी थी। तो पहले उन्होंने न्यू लॉन्च जो होता है वो नहीं बनाई है, जो पुराने ज़माने में जो चलती थी उस टाइप की है। अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड कमेंट कर अगर मत जाना। और चलिए आप लोगों को पूरी वीडियो। हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है अंशिका लाइफ स्टाइल में। आशा करती हूँ आप भी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। और आप नई न्यू आए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ लाइक करे बगैर मत जाना, सब्सक्राइब करे बगैर मत जाना। और मैं अभी आई हूँ नहा धोकर, तो इसलिए मैंने अभी बाल को धोया है। तो चलिए, और आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि दी आप पायल साउंड सुनाइए और अपनी कमरबंद साउंड सुनाइए। तो ना कमरबंद तो मेरे पास है, पायल मेरे पे साउंड वाली नहीं है, बिगर विदाउट साउंड के है। तो प्लीज़ मैं वो नहीं सुना सकती हूँ। तो मेरे पास अभी जो है मैं वही आप लोग से रिव्यू कर रही हूँ, उसी की वीडियो बना दे रही हूँ। तो मेरे पास अभी है फ़िलहाल में मेरे पास कमरबंद है। और मेरी कमरबंद आप लोग इग्नोर करना, क्योंकि ये मेरी कमरबंद मेरी सास ने मेरी शादी से पहले ही बनवा के रखी थी, न्यू लॉन्च हुई वाली नहीं है। और एक सेकेंड, तो न्यू लॉन्च नहीं है, ये पुराने ज़माने में जो पहले से सास बना के रख लेती थी। और मेरी बेटी है वो चिल्ला रही है, तो पहले से बना के रख लेती थी वही है। तो पुराने मॉडल के, लेकिन आप लोगों को अगर अच्छी लगे तो बताना। और मैं इसका बहुत ज़्यादा साउंड है, मैं इसका साउंड आप लोगों को सुनाऊंगा, आपको अच्छा लगे तो। तो ये काफ़ी दिनों की रखी हुई है। इस तरीके से इग्नोर करना। तो यही है जो पुराने ज़माने में चलते, उस टाइम पे ऐसे चलते थे। और इसके देखो घुंघरू कितने अच्छे हैं, बहुत बजती है ये, पहनने में भी अच्छी लगती है। खैर पुरानी तो है बट पहनने में बहुत अच्छी लगती है। तो आप सबको कैसी लगी? पहनते हैं इसे कमर में और इसका साउंड सुन सकते हैं। जब चलते हैं तो या डांस वांस करते हैं तो बहुत अच्छी लगती है। और कमर के साइड से लगाते हैं। और इग्नोर करना, मेरी बेटी आवाज़ कर रही है बहुत ज़्यादा। देखो ऊपर ऊपर वो चढ़ी हुई है ना, पलंग के ऊपर चढ़ी हुई है, तो देख सकते हो आवाज़ आ रही है। बहुत अच्छा साउंड है। और मेरी बेटी भी साउंड कर रही है साथ साथ में। वीडियो कैसी लगे प्लीज़ कमेंट करना और बेटे के लिए लाइक ज़रूर कर देना। तो मेरे पास बस यही रिक्वेस्ट आ रही थी कि दी आप कमरबंद दिखाइए। और ये पूरी चांदी की है, ऐसी नहीं है कि नोकल है, चांदी की है। और उस टाइम पे ऐसी चलती थी। और इस दी आप साउंड सुनाइए। तो मेरी तो बहुत साउंड वाली है, ये देख सकते हो कितने अच्छे अच्छे इसमें घुंघरू लगे हुए हैं, कितने मोटे मोटे घुंघरू हैं। ये बीच का इसका गुच्छा है और ये साइड से और ये साइड से इस तरीके का है। तो चलिए, और आप लोगों ने सुन ली होगी इसका साउंड। तो अगर आपको अच्छी लगे मेरी वीडियो तो लाइक शेयर और कमेंट करे बगैर मत जाना। तो बाय बाय।